عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: وعليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة إيتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به، وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. صلوات. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمّاه. فقلت: وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أمّاه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. صلاة. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمّاه. فقلت: وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي: يا أمّاه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي وشافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. صلوات. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت: نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. صلوات. ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. صلوات. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء
وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صلوات فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. صلوات. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. صلوات. اللهم صل على محمد.
اللهم صل. आप सबसे गुजारिश है एक बार अलहम्द पढ़ के और तीन बार कुल हुवल्लाह अहद पढ़ के मेरे वालदैन और अपने वालदैन और मरहूमी के लिए हदिया कर दें। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलावात। खुशनुदिये शहजादी कौनैन मादर हसनैन बुलंदर सलावात। आप लोग अगर तकलीफ़ ना समझें जो साइड में बैठे हुए इधर आ जाएं। खुशनुदिये शहजादी कौनैन मादर हसनैन बुलंदर सलावात। आमदे इमाम ज़माना सरकार बुलंदर सलावात। ये ऐलान बार बार किया जा रहा है कि हुसैनिया में बैठें तो मास्क पहनकर बैठें, और जब हुसैनिया से बाहर निकलें तो मास्क पहनकर निकलें, और जब हुसैनिया के अंदर आएँ तो मास्क पहनकर आएँ, और मजलिस ख़त्म होने के बाद नज़र नियाज लेकर फ़ौरन अपनी गाड़ी में जाकर बैठें, गली में कहीं भी ना रुकें, रश ना करें, और अपनी गाड़ियां जो हैं वो प्रॉपर जगह पार्क करें ताकि किसी को हमारी वजह से किसी को परेशानी ना हो। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। मैं मोतमिस हूँ जनाब वकार गौरी साहब से, आएँ और अपना कलाम पेश करें जनाब वकार गौरी साहब। सलवात मोहम्मद वाले मोहम्मद। पंजाबी दे चंद अशआर इमाम, अच्छा पंजाबी दे चंद अशआर इमाम अली मकाम दे हजूर पेश कर रहे हैं कि मिट्टी लाल होई हुसैन दे खून दे नाल, मिट्टी लाल होई हुसैन दे खून दे नाल, इस्लाम जिंदा होया हुसैन दे खून दे नाल, हुसैन दे नाल, इस्लाम जिंदा होया हुसैन दे खून दे नाल, ते हुसैन उछालिया खून जद असगर दा आसमान वले, हुसैन उछालिया खून जद असगर दा आसमान वले, धरती ते अर्श हलिया इस खून दे नाल, धरती ते अर्श हलिया इस खून दे नाल, ते बाजारे शाम च बीबियां ते पत्थरां दी बारिश क्यों होई, बाजारे शाम च बीबियां ते पत्थरां दी बारिश क्यों होई, आबद पुछदा रहा लोकां तो रो के खून दे नाल, आबद पुछदा रहा लोकां तो रो के खून दे नाल। शेर देखो जरा के पुछो हुसैन तो, पुछो हुसैन तो फल बरछी दा कढ़ना किन्ना औखा सी, पुछो हुसैन तो फल बरछी दा कढ़ना किन्ना औखा सी, कलेजा किवें बाहर आया अकबर दा सारे खून दे नाल, कलेजा किवें बाहर आया अकबर दा सारे खून दे नाल, ते रोजे मैशर बीबी हाजर होवेगी हुसैन दे कुर्ते नाल, रोजे मैशर बीबी हाजर होवेगी हुसैन दे कुर्ते दे नाल, जेड़ा लतपत कीता सी यजीद ने पाक खून दे नाल, जेड़ा लतपत कीता सी यजीद ने पाक खून दे नाल। ते शेर दे खुदरा के अब्बास वफा दी नगरी दा सुल्तान क्यों ना होवे, अब्बास वफा दी नगरी दा सुल्तान क्यों ना होवे, दोवें हाथ भी दिते ने अपने खून दे नाल, दोवें हाथ भी दिते ने अपने खून दे नाल, ते करबल दी तारीख कौन भुला सकता है वकार,
करबल दी तारीख कौन भुला सकता है वकार, बहत्तरा लिखी है तारीख अपने खून दे नाल, बहत्तरा लिखी है तारीख अपने खून दे नाल, मिट्टी लाल हुई हुसैन दे खून दे नाल, इस्लाम जिंदा होया हुसैन दे खून दे नाल। ये उर्दू का कलाम लिखा भी चंद दिनों पहले, सलवात अर्ज किया कि जिंदगी का उन्वान अब हुसैन होना चाहिए, जिंदगी का उन्वान अब हुसैन होना चाहिए, करबला के बाद हर घर हुसैन होना चाहिए, करबला के बाद हर घर में हुसैन होना चाहिए, और बकाए दीन की खातर जो कटाए सर अपना, बकाए दीन की खातर जो कटाए सर अपना, उस दीन का नाम अब हुसैन होना चाहिए, उस दीन का नाम अब हुसैन होना चाहिए। शेर देखिएगा कि दुनिया लाख बनाए फिरके इस्लाम में, लेकिन दुनिया लाख बनाए फिरके इस्लाम में, लेकिन बादस करबला यजीद या हुसैन होना चाहिए, बादस करबला यजीद या हुसैन होना चाहिए। और जुल्म बढ़ रहा है दुनिया में जमाने के इमाम, जुल्म बढ़ रहा है दुनिया में जमाने के इमाम, तशरीफ लाइए कि एक और हुसैन होना चाहिए, तशरीफ लाइए कि एक और हुसैन होना चाहिए। और शेर देखिएगा कि शाम में बपा करके मजलिस बता दिया ज़ैनब ने, शाम में बरपा करके मजलिस बता दिया ज़ैनब ने कि अब खुतबों का अनवान हुसैन होना चाहिए, कि अब खुतबों का अनवान अब हुसैन होना चाहिए। और कमाल सबर दिखाया, कमाल सबर दिखाया अब्बास ने न खींच कर तलवार अपनी, कमाल सबर दिखाया अब्बास ने न खींच कर तलवार अपनी, अब्बास का अब एक और नाम हुसैन होना चाहिए, अब्बास का अब एक और नाम हुसैन होना चाहिए। और चला हूँ मुल्क अदम ज़रा ख्याल करना दोस्तों, चला हूँ मुल्क अदम ज़रा ख्याल करना दोस्तों, मेरे कफन पे अली का नाम और हुसैन होना चाहिए, मेरे कफन पे अली का नाम और हुसैन होना चाहिए। और ज़िंदगी का अनवान अब हुसैन होना चाहिए, करबला के बाद हर घर में हुसैन होना चाहिए। ये थे जनाब शायर अहले बैत वकार गौरी साहब। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। मैं मुतमिस हूँ बिरादर इम्तियाज़ भाई से कि आए और अपना कलाम पेश करें। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। पर हबीब खुदा खतमुल अंबिया बुलंद तर सलवात। खलील आओ कि तुमको नबी बुलाते हैं, हुसैन दाश्त मदीने खुदा बचाते हैं, खलील आओ के तुमको नबी बुलाते हैं।
سر کے سینے سے بر چھین کال کر ہائے پسر کے سینے سے بر چھین کال کر ہائے حسین ماں کو یہ لاشا جمع دکھا حسین داشت میں دی نے خدا بچاتے ہیں حلیل آ کے تم کو نبی بلاتے ہیں وہ جس کے بازو پہ بیبیوں کو ڈارس تھی وہ جس کے بازو پہ بیبیوں کو ڈارس تھی لبِ فرات پہ غازی کٹان جاتے ہیں جنازہ دیکھ کے اصغر کی ماں سکتے میں جنازہ دیکھ کے اصغر کی ماں ہے سکتے میں حسین ننگ لحد میں اسے سلاتے ہیں سکینہ کہتی ہے با سکینہ کہتی ہے با نہ چھوڑ کر جاؤ گئے جو رن کو وہ پھر کب پلٹ کے آتے ہیں
हुसैन सजद में सूखा गला कटाते बिलक रहे मगर शाह गले लगाते हुसैन दाश्त में दी ने खुदा बचाते जवाद देख के ला शापकारी बिलते अली रिदा सरों पे नहीं हम यहाँ से जाते हुसैन दाश्त में दी ने खुदा बचाते हैं हली بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات جو حضرات پیچھے بیٹھے ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں تھوڑا آگے آ جائیں تاکہ پیچھے آنے والے آرام سے بیٹھ جائیں بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات میں معتمس ہوں جناب عارف کربلائی صاحب کا آئیں اور ذکر آل محمد بیان فرمائیں بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم دعائے ظہور امام زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وآلہ آبائی فی حاضر ساعت و فی کل ساعت ولیاً و حافظاً و قائداً و ناصراً و دلیلاً و آئین آتا تسکنہ ارزکا تواً بات متیا فیہا طویلا صلوات پڑھیں بلند آواز اللہم صلی اللہ علیہ آنکھوں میں جاگتا ہے صدا غم حسین کا آنکھوں میں جاگتا ہے صدا غم حسین کا اور سینے میں سانس لیتا ہے ماتم حسین کا مٹی میں مل گئے ہیں ارادے یزید کے لہرا رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا حیدری صلوات پڑھیں بلند آواز سے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم حیات لمحہ بلمحہ کرم حسین کا ہے حیات لمحہ بلمحہ کرم حسین کا ہے نجات کا ہے وسیلہ تو غم حسین کا ہے اور یقین یہ ہے کہ جنت بھی اشتیاق میں ہے عمل پہ ناز نہیں ہے بھرم حسین کا ہے عمل پہ ناز یا عمل پہ ناز نہیں ہے بھرم حسین کا ہے اور یہ کہہ کے چھوڑ دیا قبر میں فرشتوں نے
ये कह के छोड़ दिया कब्र में फरिश्तों ने, ना देंगे दुखी से पहले ही गम हुसैन का है, ना देंगे दुखी से पहले ही गम हुसैन का है। और निशाने सजदा ना टकरा निशाने मातम से, निशाने सजदा ना टकरा निशाने मातम से, नमाज पढ़ता है ये भी करम हुसैन का है, नमाज पढ़ता है ये भी करम हुसैन का है। सलवात पढ़ें बुलंद आवाज़ से, अल्लाहुम्मा सजाद लईए मुश्किल, ए शाम दा सफर, सजाद लईए मुश्किल, ए शाम दा सफर, अकबर बिरादा कातिल, अकबर बिरादा कातिल, आबिद हम सफर, सजाद लईए मुश्किल, रोके रुबाब आखे मुश्किल है मेरा जीना, असगर है करबला विच रे शाम गई सकीना, मेरी गोद होई खा दी लगी नजर, सजाद लईए मुश्किल, विच शाम दे शहर विच वीरन मैं रुल गई, बाजार बीमारी मर न जावे, बीमारी मर न जावे, ज़ैनब नूए फिकर, सजाद लईए मुश्किल, ए शाम दा सफर, अकबर बिरादा कातिल, अकबर बिरादा कातिल, आबिद हम सफर, सलवात अला मोहम्मद। خوشنودی شہزادی کونین مادر حسنین بلند تر صلوات، آمد امام زمانہ سرکار بلند تر صلوات، حسین بن کے زمانے پہ چھا گئی زینب، حسین بن کے زمانے پہ چھا گئی زینب،
हुसैन बनके जमाने पे छा गई ज़हना ज़बान तेग से कुफा हिला गई ज़हना ज़बान तेग से कुफा हिला गई ज़हना कदम कदम पे जलाए हुसैन नियत के चराग कदम कदम पे जलाए हुसैन नियत के चराग दिए यजीद के सारे बुझा गई ज़हना दिए यजीद के सारे बुझा गई ज़हना अली की याद को जिंदा किया जमाने में अली की याद को जिंदा किया जमाने में जगह जगह पे जो खुतबे सुना गई ज़हनब जगह जगह पे जो खुतबे सुना गई कसम खुदा की ये एहसान मिलते ज़हरा है कसम खुदा मातम सिखा गई ज़हनब हमें हुसैन का मातम सिखा गई ज़हनब ज़बान तेग से कूफा हिला गई असीर हो गई दर दर फिरी जमाने में असीर हो हुसैनियत को मगर जग मगा गई ज़हनब हुसैनियत को मगर जग मगा गई ज़हनब हुसैन बनकर
जमाने पे छा गई ज़ैना, ज़बान तेग से कूफा हिला गई ज़ैनब, हुसैन बनकर ज़माने पे छा गई ज़ैनब। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलावात। खुशनो दिए शहजादी कोनैन मादरे हसनैन बुलंदर सलावात। आप सभी से गुजारिश है कि सोशल डिस्टेंस का हुसैनिया में ख्याल रखें, और जो लोग मास्क नहीं पहने हुए उनसे गुजारिश की जाती है कि मास्क पहनकर यहाँ बैठें, और जब हुसैनिया से बाहर निकलें तो मास्क पहनकर बाहर निकलें, और गली में गुजारिश की जाती है कि रश ना करें, फौरन अपनी गाड़ियों में जाकर बैठें। सलवात पढ़ें मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। और जहाँ जहाँ निशान लगे हुए हैं, स्टिकर लगे हुए हैं, कोशिश कीजिए वहीं बैठें, आगे पीछे ना बैठें, ताकि सोशल डिस्टेंस जो है वो कायम रहे। और अब मैं मुतमिस हूँ शायर अहले बैत जनाब इशरत लखनवी साहब से कि आएँ और अपना कलाम पेश करें। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंदर सलावात। अहले बिदअत की निगाहें इसलिए अश्कों पर हैं, अहले बिदअत की निगाहें इसलिए अश्कों पर हैं, ये तो जीते हैं अमानत में खयानत के लिए, ये तो जीते हैं अमानत में खयानत के लिए, और मातमे शब्बीर अफजल है कि अफजल है नमाज, मातमे शब्बीर अफजल है कि अफजल है नमाज, छोड़ दो ये फैसला खातून जन्नत के लिए, मातमे शब्बीर अफजल है कि अफजल है नमाज, मातमे शब्बीर अफजल है कि अफजल है नमाज, मातमे शब्बीर अफजल है कि अफजल है नमाज, छोड़ दो ये फैसला खातून जन्नत के लिए, और देखना रिजवान जन्नत से कहेंगी फातिमा, देखना रिजवान जन्नत से कहेंगी फातिमा, खोल दो जन्नत के दरवाज़ों को इशरत के लिए, खोल दो जन्नत के दरवाज़ों को इशरत के लिए। और ये भी देखें जनाब जनक के वाले साहब ने पढ़ा कि एक मतलब देखें कि हुर शर्म के पसीने में पहले नहाए हैं, हुर शर्म के पसीने में पहले नहाए हैं, फिर पाक होके खिदमत सरवर में आए हैं, हुर शर्म के पसीने में पहले नहाए हैं, फिर पाक होके खिदमत सरवर में आए हैं। और ये भी देखें कि एक नारे सलवार के ज़ैनब ने मुर्तज़ा से विरासत में पाए हैं, ज़ैनब ने मुर्तज़ा से विरासत में पाए हैं, लहजा ही गैर है ना ये खुतबे पर आए हैं, लहजा ही गैर है ना ये खुतबे पर आए हैं, और रूमाले सैयदा में पहुँच कर ये बोले अश्क, रूमाले सैयदा में पहुँच कर ये बोले अश्क, हम झील से निकल के समंदर में आए हैं, रूमाले सैयदा में पहुँच कर ये बोले अश्क, रूमाले सैयदा में पहुँच कर ये बोले अश्क, हम झील से निकल के समंदर में आए हैं। नारे सलवात। कैसा ये काफिला है के आहें भी कैद हैं, आहें भी कैद हैं, मंजिल का कुछ पता नहीं, राहें भी कैद हैं,
मंजिल का कुछ पता नहीं, राहें भी कैद हैं, राहें भी कैद हैं। बैठी है सर खुले हुए ऊंटों की पुश्त पर, ऊंटों की पुश्त पर बैठी है सर खुले हुए ऊंटों की पुश्त पर, ऊंटों की पुश्त पर। सैदानियों की गोया रिदाएं भी कैद हैं, रिदाएं भी कैद हैं। सर को उठाए कैसे भला नातावासीर, भला नातावासीर। सर को उठाए कैसे भला नातावा असीर, भला नातावा असीर। खुद भी है कैद और निगाहें भी कैद हैं, निगाहें भी कैद हैं। कैसे असीर है मेरे माबूद जिनके साथ, मेरे माबूद जिनके साथ। बच्चे भी कैद, बच्चों की माएं भी कैद हैं, माएं भी कैद। कहती है एक यतीमा परिंदों से सुबह शाम, परिंदों से सुबह शाम। मैं भी हूँ कैद, मेरी दुआएं भी कैद हैं, दुआएं भी कैद हैं। मंजिल का कुछ पता नहीं, राहें भी कैद हैं, राहें भी कैद हैं। सलावत मोहम्मद व आले मोहम्मद। इन कैदियों असीरों का वास्ता रहता हूँ, जो जो मोमिन मोमिनात अलील हैं, मौला उनको सेहत सलामती अता फरमाए। बिलखसूस बिलखसूस ज़ाकिर हमारे भाई तनवीर हैदरी साहब की वालदा अलील हैं, मौला उनको सेहत सलामती अता फरमाए। सैयद ज़िया शाह साहब की वालदा अलील हैं, मौला उनको सेहत सलामती अता फरमाए। मेरे भाई मलक महफूज साहब की वालदा अलील हैं, मौला उनको सेहत सलामती अता फरमाए। शेख साहब की अहलिया अलील हैं, और जिनका मैं नाम नहीं ले सका, जो मुझे याद नहीं है, दुआ कीजिए पाक सैयदा सबको सेहत सलामती अता फरमाए। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। इसके अलावा जो जो मोमिन जिस मुश्किल में है, मौला सबकी मुश्किल हल कर दे। आज के दिन का सदका शहजादी कौनैन अपने बेटे के सदके तमाम मोमिन की तमाम परेशानियों को दूर कर दे। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। शेख साहब ने एक मुझे ड्यूटी लगाई है कि जो मोमिनीन अपनी बेटियों के बारे में परेशान हैं, पाक सैयदा की बेटी के सदके उनकी परेशानियों को दूर फरमाए। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। सोदो सलाम के लिए मैं मुतमिस हूँ जनाब शेख रजा साहब के, आए हूँ सोदो सलाम बयान फरमाए। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलावत।
बाई से हो के जुदा, शाम चली है ज़ैनब, बाई से हो के जुदा, शाम चली है ज़ैनब, कट गया शे का गला, शाम चली है ज़ैनब, बाई से हो के जुदा, शाम चली है ज़ैनब, दिन पर वार दिया बाई ने अपने सर को, वार कर अपनी रिदा, शाम चली है ज़ैनब, वार कर अपनी रिदा, शाम चली है ज़ैनब, साए में अपने अलमदार के आई थी यहां, साए में अपने अलमदार के पाबंद रसन, शाम चली है ज़ैनब, हो के पाबंद रसन, शाम चली है ज़ैनब, खाक पे लाश अब्बास गिरा उठ उठ कर, जब ये ज़ैनब ने कहा शाम चली है ज़ैनब, जब ये ज़ैनब ने कहा शाम चली है ज़ैनब, कौन बाकी है जो ज़ैनब की सदा पर आए, किसको दे बन में सदा, शाम चली है ज़ैनब, किसको दे बन में सदा, शाम चली है ज़ैनब,
पाई से हो के जुदा शाम चली है ज़ैनब रोती हुई आंखों से दुआ कीजिए कि वक्त का इमाम जल्द से जल्द ईरान इराक शाम के रास्ते खोल दे ताकि हम अरबईन पर शहजादी की ज़ियारत के लिए जा सकें मौला हुसैन बादशाह के लिए ज़ियारत के लिए जा सकें और एक और दुआ सैयद इमरान जैदी साहब की वालदा अलील हैं शहजादी को ने आज के दिन का सदका उनको सेहत सलामती अता फरमाए वर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंतर सलावात मैं दोबारा गुजारिश करता हूँ जहाँ स्टिकर लगे हैं वहाँ बैठें और एक साथ ना बैठें थोड़ा आगे आ जाएं जो पीछे बैठे हुए जी जी बिस्मिल्लाह बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंतर सलावात मोमिन हजरात ये ऐलान बार बार किया जा रहा है कि जहाँ जब हुसैनिया में आएँ तो मास्क पहन कर आएँ और जब हुसैनिया से बाहर निकलें तो मास्क पहन कर निकलें और जब बाहर निकलें तो गली में ना रश ना करें फौरन अपनी गाड़ी में जाकर बैठें और गली में किसी किस्म का भी रश सबील पर ना करें ताकि हमारी वजह से किसी को परेशानी ना हो सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर मैं मुतमिस हूँ किबला सैयद सज्जाद जैदी साहब से कि वो रौनक अफरोज मेंबर हों पर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंतर सलवात لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا أبو القاسم ابن محمد والطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم من اراد الله به خير قذف في قلبه حب الحسين عليه الصلاه والسلام وحب زيارته درود بھیجے محمد والے محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد
درود بھیجے محمد و آل محمد. نیزان گرامی، ابھی پتہ لگا ہے کہ پاکستان میں کچھ علماء کو گرفتار کیا گیا ہے. بحق مظلوم کربلا، بحق بیمار کربلا، پروردگار عالم کی بارگاہ میں اور امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ہم دست بدعا ہیں کہ ان اسیران کربلا کے صدقے میں انہیں جلد جلد رہائی عطا فرما، انہیں عزت و آبرو سے نواز، ان کی اور ہماری اور ہر محب اہل بیت کی معرفت میں اضافہ عطا فرما. زندگی ہے رہے تو حسین کے لیے، اور زندگی جب جائے تو حسین ہی کے نام پہ جائے. عزیزان گرامی، میں نے امام کی جس قول پر 10 دن تک تذکرہ کیا، 9 دن تک، اسی کو اس مجلس کا سرنامہ کلام قرار دیا ہے کہ امام فرماتے ہیں کہ جب خدا کسی سے نیکی کا ارادہ رکھتا ہے تو اس کے دل میں حسین کی محبت پیدا کر دیتا ہے، اور حسین کی زیارت کی توفیق عطا فرما دیتا ہے. اور اس کے آگے کا جو کلمہ ہے وہ یہ ہے کہ جب خدا کسی سے برائی کا ارادہ رکھتا ہے، من اراد اللہ بہ سوء، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ خدا اس کے دل میں حسین کی عداوت اور حسین کی زیارت کی عداوت پیدا کر دیتا ہے. عزیزو، اب دو چیزیں ہو گئیں، ایک زیارت اور حسین کی محبت، ایک اس زیارت کی عداوت اور حسین کی بغض و حسد. تو دو گروہ پائے جائیں گے اس دنیا کے اندر، دو ہی گروہ ہوں گے، کیونکہ اللہ جس کے ساتھ نیکی کا ارادہ کر رہا ہے وہ گروہ کون سا ہے؟ وہ گروہ ہے حسین کا گروہ. اس کا نام کیا ہے؟ عزادار. یہ محب حسین ہیں، یہی محب علی ابن ابی طالب ہیں، یہی خدا کے پیروکار ہیں، یہی خدا کے نیک و خاص بندے ہیں، یہی صراط مستقیم پہ ہیں. انہی کے لیے جنت ہے، انہی کے لیے کوثر ہے، انہی کے لیے سورج ہے، انہی کے لیے چاند ہے، انہی کے لیے عرش ہے، انہی کے لیے فرش ہے، انہی کے لیے اللہ کی تمام نعمتیں ہیں جو اس کائنات کے اندر پائی جا رہی ہیں. عزیزو، یہ جو دوسرا گروہ ہے جو اس پہ اللہ اپنا عذاب نازل کرتا ہے، یہ کون سا ہے؟ یہ وہ گروہ ہے، درود بھیجے محمد و آل محمد. حضرت، کسی نے کسی کی گاڑی بلاک کر دی ہے، یہ 45088، تو پلیز جس کی بھی یہ گاڑی ہے 45088 کیا، وہ پلیز اپنی گاڑی ہٹا لے تاکہ کسی کو تکلیف نہ ہو. درود بھیجے محمد و آل محمد. تو اللہ نے جس کے دل میں حسین کی محبت پیدا کی ہے، یہ خیر ہے، یہ اس کا ارادہ ہے. تو جب اس نے کسی کے دل میں خیر کیا ہے، تو اب جتنی بھی اس کائنات میں چیزیں پائی جا رہی ہیں، یہ چاند، یہ ستارے، یہ درخت، یہ پانی، یہ جتنی بھی ہیں، یہ کس کے لیے ہے؟ یہ اسی کے لیے ہے، یہ اسی گروہ کے لیے ہے. اور جو دوسرا گروہ کے لیے ہے وہ کس کے لیے؟ عزیزان گرامی، اس کے لیے کیا ہے؟ اس کے لیے ہے دوزخ، اس کے لیے ہے آگ، اس کے لیے ہے لعنت. عزیزان گرامی،
ये ग्रोह जो है ये अपने आप को फिरौन समझ रहा है, ये अपने आप को मालिक व मुख्तार समझ रहा है, ये सोच रहा है, ये भी नमाज़ पढ़ता है। देखिए इनमें से कुछ अफराद हैं कि इनमें ये भी नमाज़ पढ़ते हैं, ये सोचता है कि अल्लाह हमसे राज़ी हो गया, ये सोचते हैं कि अल्लाह की हमने इबादत कर ली तो अब इबादत गुजार हो गए। अल्लाह भी कितना करीम है, अल्लाह भी कितना रहीम है, इन्हें छूट दिए जा रहा है, पूरी छूट दे रहा है। सर बुलंद करो, सर उठाओ, चलो देखो कहाँ तक तुम जा सकते हो। फिर एक वक्त वो आएगा, देखिए कितने अजीब मंजिल है। मैं अक्सर सोचता हूँ कि अल्लाह कितना रहीम व करीम है, कितना करीम है वो कि उसने इतनी छूट दे दी, इतनी छूट दे दी कि अपना घर भी इन्हीं के हवाले कर दिया। अल्लाह अकबर, इन्हीं के हवाले करके और उस घर के अंदर अपने अली को पैदा करके, और उसके ऐसे नहीं कि आम तरीके से नहीं बल्कि ख़ास तरीके से शहजादी गई, दीवार के अंदर दरार पैदा हुई, वो शक हुई, लेकिन उन्होंने कोशिश की। ये इसको कहते हैं कि जब किसी की अक्ल अंधी होती है तो जब किसी का बुरा वक्त आता है तो उसकी अक्ल अंधी हो जाती है, नहीं सोचता उसे। लाख कोशिशें कर ली, दीवार को में जो शक पैदा हुआ, दरार पैदा हुई है उसको बंद करने की, मगर फिर दरार पैदा हो जाती है। इन्होंने सोचा नहीं, इन्होंने गौर नहीं किया कि अल्लाह इस निशानी को मिटाना नहीं चाहता। जब ये निशानी नहीं मिट सकती तो फिर वो कैसे मिट सकता है जो इसमें पैदा हुआ है। जब एक निशानी को नहीं मिटा पाए, जब एक निशानी को नहीं मिटा पाए, निशानी नहीं बल्कि एक दरार है, एक दरार है। लाखों वीडियो वायरल हुए हैं, कोई साहब हैं वो सीमेंट लगा रहे हैं, फिर वो सीमेंट टूट रहा है, फिर सीमेंट लगा रहे हैं, फिर टूट रहा है। और ये भी बताऊं कि ये असली खाने काबा नहीं है जो आपके सामने है, ये असली खाने काबा नहीं है, ये उसकी शबी है। असल खाने काबा तो कहां सरदाब में पहुंच चुका, वो तो अंदर बहुत डीप है, ये ऊपर शबी बनाई गई थी। तो जब इस शबी की ये कैफियत है, जब इस शबी की ये कैफियत है तो उस असल की क्या कैफियत होगी। तो इन्होंने ऊपर खाने काबा बनाया, किसने बनाया, इन्हीं ने बनाया जो अली की अदावत रखते हैं, जो अली हुसैन की बोझ रखते हैं। अल्लाह ने इनके दुश्मनों से खाने काबा तैयार कराया मगर दरार बाकी रखी, बाकी रखी। अजीजाने गिरामी, ये बना रहे हैं, ये सोच रहे हैं, ये हम ही मुतवल्ली हैं। जब पूरी छूट दे देगा फिर उसी अली के वारिस को भेजेगा। हाय हाय, कितना जोर पड़ेगा, कितना जोर पड़ेगा इस खाने काबा को छोड़ते हुए। हमने मुद्दत व खिदमत की है, हम इसके वारिस हैं, हम ही मुतवल्ली हैं, हम ही किलीद बरदार हैं, मगर जब आएगा एक जुल्फकार हाथ में होगी। पहले जब जुल्फकार चलती थी 70 नस्लों को देखती थी, मगर अब जब जुल्फकार चलेगी अब कोई नस्ल नहीं जो सामने आएगा। अब नहीं देखी जाएगी, ये भी अली का करम था क्योंकि वो करीम, खुदा का करीम बंदा है। इस वजह से उसने एक लम्हे के लिए भी फुर्सत नहीं दी। 70 नस्लें अजीजाने गिरामी मायने रखती हैं, कितना करीम है अली, कितना रहीम है अली, क्यों ना हो, इसलिए कि उसका खुदा भी करीम है, उसका खुदा भी रहीम है। सर अगर हमारे सामने कोई दुश्मन आ जाए, बताइए, अगर आपके सामने हो और वो उसमें कहें कि भाई नहीं, इसका बेटा आपसे मोहब्बत करता होगा मियाँ, अब नहीं छोड़ेंगे, हाथ में आ गया हमारे, मगर चलती हुई तलवार, चलती हुई ज़ुल्फ़िकार, 70 नस्लें देख ली। ये कमाल अली का था और कमाल अली के साथ साथ उस ज़ुल्फ़िकार का भी कमाल था जो रुक जाया करती थी। वरना कहीं देखा है कि अगर ट्रिगर पर हाथ रख जाए तो फिर दब ही जाता है। ये अली का कमाल है जिजाने गिरामी, ये उस जुल्फकार का कमाल। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि अली के हाथ में जो चीज आ जाए वो भी बाकमाल हो जाती है। अल्लाह अल्लाह, जब अली के, मैंने कहा ना
کہ حسین سے جو چیز منسوب ہو گئی تو اپنی تاثیر بدل دیتی ہے، اپنی تاثیر بدل دیتی ہے، حسینیہ حسین ان سے منسوب ہو گئی تاثیر بدل دی، علم حسین سے منسوب ہو گیا تاثیر بدل دی، ہم نے پنجا لگا دیا تاثیر بدل دی، یہ لکڑی ہے ممبر بن گیا حسین سے منسوب ہو گیا تاثیر بدل دی، تو جو علی کے ہاتھ میں آ جائے، جو معصوم کے ہاتھ میں آ جائے تو پھر وہ تاثیر کیوں نہیں بدلے گی؟ مگر عزیزان گرامی یہ لوگ ہیں جن کی عقلوں پہ پتھر پڑ گئے ہیں، یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم عزاداروں کو قید کر کے، ہم عزاداروں کو شہید کر کے ہم حسین والوں کو اس دنیا سے مٹا دیں گے، ارے جب ایک درار نہیں مٹا سکتے تو حسین کو اور حسینیت کو کیسے مٹا سکتے ہو، پھر علی کو اور علی والوں کو کیسے مٹا سکتے ہو؟ درود بھیجے محمد والے محمد پر۔ تو آپ کو اس منزل پہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اس منزل پہ خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اس منزل پہ اپنے آپ کو تنہا محسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس سال نہیں دیکھا پوری دنیا کے اوپر پابندی تھی، یہ شیطان کا غلبہ تھا کہ یہ وبا پھیلی، اللہ نے دکھا دیا وہ چاہتا، دیکھیں وبا پھیلی یہ اللہ کا عذاب نہیں ہے، یہ انسان کی پیدا کی ہوئی ہے، یہ وبا انسان کی پیدا کی ہوئی ہے، مگر اب اس وبا کا جانا خدا کے ہاتھ میں ہے، اب انسان کے ہاتھ میں نہیں رہا، اب کب جائے گی؟ جب خدا چاہے گا، اور خدا کب چاہے گا؟ جب اہل بیت چاہیں گے، جب امام چاہیں گے، اس لیے کہ وارث موجود ہیں۔ اب اللہ نے اس محرم تک کیوں رکھا؟ یہ پہلے بھی دور ہو سکتی تھی، بہت سے سوچتے ہوں گے، بہت سے کے دماغوں میں خیال آتا ہوگا اللہ جانے محرم سے پہلے یہ معجزہ کیوں نہیں ہو گیا، معجزہ کیسے نہیں ہوا کہ یہ بلا دور ہو جاتی، وہ صاحب معجزہ ہے نہیں، اللہ نے اس وبا کو محرم کے دوران باقی رکھ کے اور ان مجلسوں میں اضافہ کر کے بتا دیا کہ حسین اور عزاداری اس چیز کا نام ہے جس میں کوئی چیز غلبہ نہیں پا سکتی۔ عزاداری ہوئی، پہلے سے بہتر ہوئی، ہر لوگ ہر انسان یہی کہہ رہا ہے، کہاں امام بارگاہ تو نہیں کھل پائیں، ہاں جلوس تو نہیں نکل پائے، لیکن رونق پہلے سے زیادہ تھی، مجلسیں پہلے سے زیادہ تھی، زنجیر زنی پہلے سے زیادہ ہوئی، کہاں کہاں ہوئی، کہ لوگوں نے چھت پہ کی، گھروں میں کی، پہلے ایک مقام پہ ہوتی تھی، اب جگہ جگہ ہو رہی ہے۔ عزیزو یہ کون سمجھے گا جس کے دل میں حسین کی محبت ہوگی، جس کے دل میں امام کی معرفت ہوگی، کہ یہ وبا نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کی طرف سے نشانی ہے، اللہ بتانا چاہ رہا ہے کہ اہل بیت سے جو چیز منسوب ہو جاتی ہے اس کے وارث پھر ہم ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ ہم سے جو چیز منسوب تھی اہل بیت نے اسے زندہ رکھا ہے، تو اب اہل بیت سے جو چیز منسوب ہے مجھے اپنی ذات کی قسم اسے میں قیامت تک باقی رکھوں گا۔ درود بھیجے محمد والے حسین نے نماز کو بچایا، علی نے نماز کو قائم کیا، علی نے نماز کو پہچنوایا، حسین نے نماز کو بچایا، تو اب عزیزان گرامی قرآن بچا تو انہیں اہل بیت کے صدقے میں، جتنی بھی دین کے جتنے بھی رکن ہیں وہ سارے کے سارے اہل بیت ہی نے تو بچائے ہیں عزیزان گرامی، تو پھر اہل بیت سے جو چیز منسوب ہو جائے گی اس کی حفاظت خدا کے ہاتھ، اس کی حفاظت۔ تو اب یہ جو وبا پھیلی ہے اور ختم نہیں ہو رہی، یہ ختم ہوگی، اب جو محرم گزرا ختم نہیں ہوئی، بتائیے آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کیا آپ خوف زدہ ہیں؟ آپ نے زیارت کو بھی چوما، آپ نے زنجیر کا ماتم بھی کیا، میں نے اس دن دیکھا ایک پما ہے اور 10 آدمیوں کے سر ہیں، ابھی کوئی باہر رکھی ہوئی چیز مل جائے آپ ہاتھ نہیں لگائیں گے، ہو سکتا ہے اس میں وائرس ہو،
लेकिन जंजीर हमें नहीं पता था कौन बीमार था और कौन बीमार नहीं था, न जाने कितने होंगे, मगर यहाँ पे आने के बाद जो भी यहाँ पे आया वो बेखौफ आया, बेखौफ होके मातम किया। क्यों? किसने निकाल दिया इस खौफ को जो तुम्हें यहाँ तक लेके आया है, जिसने तुम्हारे दिल में हुसैन की मोहब्बत पैदा की है, जिसने तुम्हें ज़ियारत की तौफीक अता फरमाई है, उसी ने उस खौफ को निकाल लिया। अब सारे मातमी हैं, सारे हुसैन के आज़ादार हैं, एक दूसरे से जंजीर ले रहे हैं, एक दूसरे से जंजीर लेके मातम कर रहे हैं। कोई खौफ नहीं है, कोई हिरास नहीं है, कोई परेशानी नहीं हो। कैसे हो? क्यों? इसलिए कि हुसैन जिंदगी देने का नाम है, हुसैन जिंदगी लेने का नाम। हुसैन जिंदगी देता है, हुसैन जिंदगी लेता नहीं है। हुसैन वो जिंदगी देता है जहां अब्दी हयात मिल जाती है। हुसैन ने नमाज को जिंदगी अता बख्शी। कैसी नमाज जिजाने गिरामी, जो सिसकियां ले रही थी, जो अलमान की आवाजें बुलंद कर रही थी, हुसैन ने करबला में वो हयात बख्शी है नमाज को कि अब कयामत तक नमाज सर बुलंद। हुसैन का चाहने वाला भी पढ़ रहा है और हुसैन का दुश्मन भी पढ़ रहा है। वो कम जर्फ है जो नमाज पढ़े और हुसैन को सलाम न करे। जब ही कहा गया है कि नमाज के बाद मुस्तहब है कि ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ो, एहसान इल्ल एहसान, एहसान फरामोश न बनो। जो नमाज पढ़े और बगैर ज़ियारत के उठ के चला जाए तो समझ लो ये एहसान फरामोश है। इसने दीन नहीं पहचाना है, इसने मजहब नहीं पहचाना है, इसने खुदा को नहीं पहचाना है, इसने उन नजिस नस्लों से खून लिया है जिन पे अल्लाह का अजाब खास है। अल्लाह अकबर। अज़ीज़ान गिरामी, हुसैन ने ऐसी हयात बख्शी है, हुसैन के एक एक बच्चे ने ऐसी कुर्बानी दी है। सबब क्या था? सबब क्या था? अल्लाह के दीन बच जाए, अल्लाह की किताब बच जाए, अल्लाह का नाम बच जाए। अजीज़ो वक्त नहीं है, वरना बताता। इशरत भाई ने बहुत अच्छा मुझे शेर दे दिया था कि नमाज अफजल है या हुसैन अफजल हैं, किसी दिन बयान करूँगा। ये मुझे माफ़ करना, माफ़ करना, ये तकाबुल ही गलत है। कहाँ हुसैन और कहाँ नमाज? मुझे माफ़ करना, मुझे माफ़ करना, कहाँ हुसैन कहाँ नमाज? अजीज़ो ये तकाबुल ही गलत है, इसलिए कि नमाज का तकाबुल हुसैन से नहीं हो सकता, नमाज का तकाबुल अली से नहीं हो सकता। नमाज कहा कि करबला अफजल है या खाने काबा अफजल है, किसी का तकाबुल नहीं हो सकता। देखिए, अल्लाह ने हर इंसान पर जब साहिब इस्तताअत हो गया तो उस पर हज वाजिब करार दिया है ना, हज वाजिब करार दिया। मगर जब हज कर लिया तो उस पर अब यह भी वाजिब करार दिया कि करबला जाए, लेकिन जो करबला जा रहा है उस पर वाजिब नहीं है। तो लिहाजा तकाबुल बराबर नहीं है। वो और बात है कि हज का मकाम है, हज की मंजिलत है, तभी तो हर कदम पर एक हज और एक उम्रे का सवाब दे रहा है। जैसे जैसे तभी उलमा जब जाया करते थे करबला की तरफ तो छोटे छोटे कदम रखते थे। क्यों? इसलिए कि ज्यादा हज का सवाब मिले, ज्यादा उम्रे का सवाब मिले। अजीजो हुसैन उसका नाम है कि जिसकी ज्यारत के लिए जाओ तो हर कदम पे एक हज और एक उम्रे का सवाब खुदा बंदे आलम अता फरमाता है। तो अब कहाँ हो करबला का तकाबुल? तुम खाने का वस कर सकते हो? नहीं, ये तकाबुल गलत है, इसलिए कि अगर हुसैन ना होते तो खाने काबा अल्लाह अल्लाह पहले भी आपने देखा क्या आलम किया है। ये हुसैन ही की कुर्बानी है कि आज तक किसी में हिम्मत नहीं हुई है कि खाने काबा की तरफ निगाह उठा के देख सके। ये अली असगर की कुर्बानी का कमाल है कि अभी तक किसी की हिम्मत नहीं है कि खाने काबा की तरफ निगाह उठा के देख सके। पामाल करने की कोशिश की है, हुरमत को मिटाने की कोशिश की है। मैं फिर कहता चलूं, कहीं तकाबुल नहीं कर सकते। वबा फैली, ये वबा फैली, हज रुक गया, हज रुक गया, वबा फैली, मगर आजादारी बाकी थी, बाकी है, बाकी रहेगी।
आज रुक गया, मगर क्या आजादारी रुक गई? नहीं। तो अजीजो इसलिए कि हुसैन उस शख्सियत का नाम है जिसने नमाज को बाकी रखा है। सलाम हो उस हुसैन पर जिसने अकबर का लाश उठाने, अकबर की लाश उठाने के बावजूद, कासिम की पामाल लाश उठाने के बावजूद, औनो मोहम्मद के लाशें लाने के बावजूद, अब्बास के बाजू सीने से लगाने के बावजूद, एक जुमला कहता चलूँ, मिलता है ना रिवायत में कि जब असर आशूर सैयद सज्जाद की खिदमत में आए हैं इमाम, तो सैयद सज्जाद फरमाते हैं कि मैं अपने बाबा को कसम खुदा की बाबा को पहचान न सका। ये कैसे नहीं पहचाना, कैसे नहीं पहचाना? इसलिए तसव्वुर किया कीजिए, कैसे नहीं पहचान से बेटा बाप को ना पहचाने। इमाम इस जुमले से बताना चाह रहे हैं कि मेरे बाबा ने कितनी मशक्कतें और कितनी मुसीबतें बर्दाश्त की हैं। तसव्वुर करो, तसव्वुर करो, जब कासिम की लाश पामाल हुई होगी तो हुसैन ने एक एक लाश का टुकड़ा सीने से लगाया होगा, नहीं लगाया होगा, और वो खून से तर होगा, तो वो सारा खून जो टुकड़े में है हुसैन अपने सीने से लगाए जा रही होंगे, हुसैन का लिबास लाल हो गया होगा। यहाँ तक कि जब अकबर के लाश पे पहुँचे हैं, सीने से बर्ची का फल निकाला नहीं निकाला, सुना है ना आपने, जब आप सीने से बर्ची का फल निकाला होगा तो खून का फव्वारा भी छुटा होगा, तो खून फव्वारा कहां होगा? हुसैन के चेहरे पर आया होगा, हुसैन के लिबास पे आया होगा। अजीजो जब अब्बास के लाशे पे पहुंचे हैं तो बाजू उठाए हैं, सीने से लगाए हैं, तारीख मिलता है। सिर्फ यही नहीं, बल्कि जब किसी शहीद की लाश पे जाया करते थे तो हुसैन थे को थोड़ी सी जंग करनी पड़ती थी। क्यों? इसलिए कि लाशें मख्तल के दरमियान में हुआ करता था, चारों तरफ फौजें होती थी, तो फौज को हटाने के लिए हुसैन जंग किया करते थे, तो कुछ ना कुछ अजियत भी पहुंची होगी, कुछ ना कुछ जख्म भी लगे होंगे, कोई हमला भी करता होगा, कोई वार भी करता होगा। यही सबब था कि जब सैयद सज्जाद के करीब पहुंचे, सराने खड़े हुए, तो सैयद सज्जाद ने एक बेटे ने सर से लेकर पांव तक बाप को देखा। क्या देखा? कि चेहरा खून से जख्मी है, लिबास खून से तर है, हैं? लिबास कहीं से फटा हुआ भी होगा। तभी तो कहा, बाबा क्या अकबर ना रहे? अल्लाह अकबर, ये छुपे हुए जुमले हैं जिन पे हमने गौर करना है। बाबा क्या कासिम ना रहे? क्यों बे? अजब नहीं, मैं कहूंगा मौला क्यों पूछ रहे हो? के इसलिए पूछ रहा हूं, अकबर होते तो बाबा की ये कैफियत ना होती, कासिम होते तो बाबा का जिस्म ये लाल लहू लुहान ना होता। अगर मेरे, फिर पूछते हैं, बाबा क्या चचा नहीं रहे? क्यों? इसलिए मैं कहूंगा मौला चचा को क्यों पूछ रहे? इसलिए कि अगर मेरा चचा होता, किसी की मजाल थी कि मेरे बाबा की तरफ निगाह उठा के देख ले। अजीजा ने गिरामी, हुसैन ने मुख्तसर कर दिया, इसलिए कि सैयद सज्जाद एक एक को पूछेंगे और कहेंगे कि वो भी मार गए, वो भी शहीद हो गए, तो सैयद सज्जाद को बहुत तकलीफें बर्दाश्त करनी है, लिहाजा ज्यादा तकलीफ नहीं देना चाहते। चंद शहीदों का नाम लिया, फौरन इमाम ने फरमाया, सैयद सज्जाद मेरे लाल सब शहीद हो गए, अब मर्दों में तुम्हारे और मेरे अलावा कोई बाकी नहीं रहा। सैयद सज्जाद मैं भी अब जा रहा हूं। अजीजो हां, वो मंजिल आई कि हुसैन शहीद हो गए। तारीख मिलता है, शामे गरीबा आई, शामे गरीबा 12 या 14 घोड़े वो थे जो सिर्फ और सिर्फ किसी चीज को पीसने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। तारीख मिलता है कि उन घोड़े जिसके एक घोड़े का वजन कितना, तकरीबन 2.5 क्विंटल के करीब होता था, का उसको कैसे, किसके लिए इस्तेमाल किया? हुसैन की लाश को पामाल करने के लिए इस्तेमाल किया। कि एक लईन कहता कि मैंने देखा जब ये घोड़े मक्तल में हुसैन की लाश पर दौड़ रहे थे तो हुसैन की हड्डियों के चटकने की आवाज आ रही थी। सैयद सज्जाद जब आज पहुंचे हैं करबला में बाएजाज़ इमामत, क्या फरमाया? मैंने एक चटाई बिछाई, वो चटाई में बाबा की लाश के टुकड़े रखे, बाबा का तन जुदा जुदा था, कितना मजलूम हो गया था हुसैन, सुन सकेंगे आप, गौर कर सकेंगे? हाँ,
हाथ में अंगूठी देखी किसी लाइन ने, तो उसने ये कोशिश नहीं कि अंगूठी उतार सके, नहीं, उसने उस अंगूठी की खातिर हुसैन की उंगली को कलम कर दिया। हाय मेरा हुसैन, आप पर लाखों सलाम, आपकी मजलूमी पर सलाम, आपकी गुर्बत पर सलाम, आपकी प्यास पर सलाम। हाँ अजीजाने गिरामी, वो मंज 11 मुहर्रम नमूदार हुई, क्या हुआ शाम गरीबा, जब बीबियों ने मातम करना शुरू किया था तो लइनों ने क्या किया था, हाथ पसे गर्दन बांध दिए, सुबह तक बंधे रहे। जब सुबह नमूदार हुई, कहा जल्दी चलो, हमें कूवा जाना है, हमें हाकिम से इनाम पाना है। ऊंट लाए गए, ऊंट लाए गए अजीजो, जब कल आई थी करबला के अंदर तो ऊंटों पे कजावे थे, मगर अब बेकजावों के ऊंट हैं जिन पे बीबियों को सवार होना है। क्या किया ज़ैनब, बढ़ी, आओ भाभी लैला मैं सवार करा दूं। उम्मे फरवा को सरावार कराया, एक एक बीबी को सवार करा दिया। सैयद सज्जाद के करीब आई, मेरे लाल आओ मैं तुम्हें सवार करा दूं। कहा पुपी अम्मा, पुपी अम्मा, हाय मेरी गुर्बत, सब सवार हो गए। सुन सकेंगे आप, लईन कहता है शिम्र, सब ऊंटों पे माओं के साथ बच्चे सवार कराए जा सकते हैं, मगर वो जो हुसैन जिस बच्ची से बेपनाह मोहब्बत करते थे, उस बच्ची को तन्हा ऊंट पे सवार कराया जाएगा। एक लईना के कहता है, ए शिम्र, बच्ची का सिन छोटा है, बच्ची का सिन छोटा है, ऊंट की पीठ बड़ी है। कहा तो फिर ऐसा करो, बच्ची को ऊंट की पीठ पर उल्टा लिटा कर रस्सी से बांध दो। अल्लाह अकबर, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए, ना आंसुओं का सदका जो असीर हैं पालने वाले उन्हें जल्द जल्द रियायता फरमा, जो बीमार हैं यहाँ पर या हमारे घरों में उन तमाम को सेहत कामला आज लता फरमा, जो परेशान हैं अपने बेटियों या बेटों की वजह से उनकी उन परेशानियों को दूर फरमा। अजीजों क्या कहा कि उस बच्ची को ऊँट की नंगी पीठ पर रस्सी से बांध दिया जाए। वो बच्ची जो कभी गोद से ना उतरी हो अजीजो, करबला में जब आई है तो कभी अकबर के पास, कभी कासिम के पास, कभी चचा के पास, इसने कभी ज़मीन नहीं देखी थी, मगर हाय आज नंगी पीठ पर बैठाई जाएगी। तारीख मिलता है जब शिम्र बढ़ा ना बढ़ा तो तड़प के कहा, चचा बाबा, बाबा देखिए मेरे पे क्या जुल्म हो रहा है। जब ये नहीं माना, हाथ पकड़ा तो एक शहजादी कहती है, शहजादी फरमाती है, ए लईन, बस मुझे इतनी मोहलत दे दे कि मैं अपने भाई से रुखसत हो लूं। तारीख मिलता है कि सामने सकीना को छोटा सा एक जिस्म नजर आया, किसका लाशा था, असगर का लाशा, असगर का लाशा। जैनब हुसैन से रुखसत होके आई है ना, अब सकीना दौड़ के गई, अपने असगर के लाशे को सीने से लगाया, तड़प के कहा, ए भैया मुझे माफ करना, मैं तेरे लाशे को दफना ना सकी, ए भैया मेरी रिदा शाम गरीबा छीन ली गई, ए भैया मेरे गोशवारे छीन लिए गए, ए भैया मैंने तमाचे खाए हैं, ए भैया तेरी बहन मजबूर हो गई है, ए भैया मुझे माफ करना, मैंने चचा से पानी के लिए कहा था, मैं तेरे लिए पानी की सबील न करा सकी, और अब बेगोरो कफन तेरे लाशे को छोड़े जा रही हूँ, ए भैया मुझे माफ करना, अगर हयात रही, जिंदा बची, चादर वापस मिली, तो आके तेरे लाशे को दफन करूंगी, तेरे लाशे को कफन दूंगी। अजीजाने गिरामी, अभी मातम कर रही थी, लेकिन आगे बढ़ा, या तो इस लाशे को छोड़ दो वरना मैं आपके ताजियाने मारूंगा। बच्ची ने छोड़ दिया, सहम गई, क्यों, इसलिए कि सारी रात तमाचे खाए हैं, देखा है कैसे गोशवारे छिने हैं, फौरन छोड़ दिया। तारीख मिलता है, ऊंट पे बैठलाया गया, रस्सी से बांधा गया, और बच्चे माओ की गोद में कैसे थे, नहीं गोद में नहीं थे। तारीख मिलता है, बच्चों को माओ की गर्दनों में लटका दिया गया था। अजीजो उसके बाद ऊंटों को तेज रफ्तार दौड़ाया गया, जब ऊंट दौड़ता था कहीं ढलका लगता था, बच्चे का हाथ माँ की गर्दन से छूटता था, बच्चा जमीन पर गिरता था, कहता था, अम्मा अम्मा मैं तन्हा रह गया अम्मा। कहा दूसरे ऊंट के कदम उसे शहीद कर देते थे, इसी काफिले के पीछे पीछे एक बुर्का पोश मौसमा, कौन अजीजो फातिमा जहरा, उस लाश को उठाती थी, कहती थी मेरे लाल घबरा ने,
तेरी माँ चली गई, मैं बाकी हूं मातम है उसे।
Thank you.
जब छोड़ चली तेरी आँख जगी हाय वीरा ज़ैनब छोड़ चली तेरी आँख जगी हाय वीरा ज़ैनब छोड़ चली तेरी आँख जगी कुलचे छोड़ चली तेरी आँख जगीरा
तेरी लाश जो तेरा चाया जदो सैना
Baby, Bob.